Hello people, it's me Sean. Thank you so much for clicking on this video and welcome to my channel. Today again we are going to talk about Sanju. I mean Sanju शायद लौटी एक ऐसी मूवी होगी बॉलीवुड की जिसपे मैं मल्टीपल वीडियोस बना चुका हूँ. मैं मतलब पहले संजू का टीजर, फिर संजू का ट्रेलर, फिर संजू का ट्रेलर विद माय फ्रेंड अतिया. अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज गो वॉच इट हियर. एंड उसके बाद संजू का रिव्यू पार्ट वन, संजू का रिव्यू पार्ट टू, एंड नाउ संजू रणबीर कपूर टू संजय दत्त ट्रांसफॉर्मेशन. आई मीन मैंने संजू जब देखी थी, जब ट्रेलर ही देख लिया था, टीजर ही इनफैक्ट जब देख लिया था, तो मैं इतना सरप्राइज था कि हाउ कैन रणबीर कपूर लुक सो सिमिलर टू संजय दत्त. आई मीन ही सिंपली नेल्ड विद द अपीयरेंस. जितने भी इसमें मेकअप आर्टिस्ट थे या यू नो कॉस्ट्यूम डिजाइनर्स थे, सबने कमाल काम किया है. आई वॉज सुपर इम्प्रेस्ड. एंड नाउ इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो आई है, सो वाई नॉट जस्ट मेक अ वीडियो अबाउट इट. आई मीन मुझे एक फ्रेंड ने ये व्हाट्सएप पर भेजी थी वीडियो, ऑनेस्टली स्पीकिंग, एंड मैंने ये वीडियो थोड़ी सी देखी शुरू में, शुरू की, एंड थोड़ी सी शुरू की देखने के बाद आई सडनली स्टॉप एंड आई वॉज लाइक यार अभी नहीं देखता हूँ, मैं इस पर वीडियो बनाता हूँ क्योंकि इट सीम्स रियली वेरी इंटरेस्टिंग एंड आप लोगों के साथ देखेंगे तो शायद ज़्यादा मजा आएगा. तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करते हुए शुरू करते हैं संजू ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो ऑफ रणबीर कपूर. सो हियर वी गो. The day we decided that we have to do this film, that we're doing Sanjay Dutt's biopic, the biggest challenge was who will play Sanjay Dutt. Somebody has to not only look like him, somebody has to feel like him, behave like him. Exactly. Sanju, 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 बोला मैंने कहा करेगा कौन? ये पीछे जो you know painting है रणबीर कपूर की, ये actually Sanjay Dutt की एक photo photograph है, जिसके बारे में मैंने you know movie review में बात करी है. It's really amazing. When Raju sir messaged me, hey, I'm ready with the first draft, can I narrate it to you? I hope it's not the Sanjay Dutt biopic. I just hope it's not the Sanjay Dutt biopic. I mean, yes, it is. We have a lot of apprehensions that how will he look, Sanjay Dutt? Sanjay Dutt is bigger in size, his style is he's completely different. So he was really worried, how will he not only physically look like him, how will he feel like him? I am not him. I can never be him. There's only one Sanjay Dutt and nobody can emulate him. So why my fears? How will I be able to do Sanjay Dutt? So it was very clear that if we can look, achieve nahi kar sakte, then we can't make films. First challenge which we had was how can Ranbir physically transform into Sanjay Dutt? Ranbir has a lean body. So for him to be like Sanjay Dutt, which means a lot of muscles, he had to really work hard, go to the gym, change his diet, put on weight. And that meant a lot of work. To be honest, I detest the gym. I can't stand it. It's an occupational hazard, so I have to go. मैंने तो कभी करीबन 13 या 14 फिल्में की हैं. So this was the first opportunity where I could do something with my body. So I took it up as a challenge. Girls must be sweating right now. It requires a lot of discipline, a lot of sacrifice. I was having 8 meals a day. That's why you wear gloves, man. Protein shake. It's something which I didn't imagine that I could do. But Sanjay Dutt represents the epitome of bodybuilding, and I could not screw that up. Agar I'm going to play Sanjay Dutt on screen, body was essential. इसमें तो यार बिल्कुल संजय दत्त man. Just you know, yeah. मैं कहने ही वाला था कि original video देखो एक बार. Muscular look which I've never had in my life. Everybody on set looked at me in a way that, yeah, okay, we've achieved something. I think we won the first battle when Ranbir started looking like the younger Sanju. But एक लोग हो गया, इसका मतलब नहीं कि फिर हो गई. तो ये पूरी journey है जिसमें उसको 5-6 अलग-अलग किस्म के look चाहिए थे. तो रणबीर को इस फिल्म में एक 20 साल का लड़का भी लगना है और एक 55 साल का आदमी भी लगना है. I think the hardest look was the coming out of jail, the iconic shot, and because it was so iconic. And it's so fresh in people's mind that we had to get that right. अब हमको संजू का एक ओल्डर लुक अचीव करना था, उसके लिए we needed experts. So we got Victor Backward, then we got Clover, who's a prosthetic expert. Alan for hair. Alan. Whole team of people got together. Aging is my priority. Age, another challenge. Some of that face has changed over the years because of alcohol. When his face had gotten puffy, his chin had kind of come down. So I think that added to his aging process. इतनी मेहनत लगती है यार किसी एक ज़्यादा नहीं. Nah.
now. Feels like chehra pighal gaya uska melt ho gaya face. No, man. Test after test, and we kept failing, and it's really hard because you have to sit in a chair for 6 hours, you know, hoping like God make this work, and it's just a span of 30 seconds when you see someone, nah. You know, and then it's 6 hours of work going down waste. The drain. See, बहुत critical था कि रणबीर संजू लगे और हर बार वो कुछ एक अलग लुक निकल आती थी. ऐसा लगता था यार ये नहीं हो रहा है, okay, okay. But luckily there was an enthusiastic team which was not giving up. मेहनत मार मेहनत but when we hit that look, Raju sir saw it, he's like, this is it, you know, I think it was it. Get bad, just come on. सही में मतलब जो टीजर का पहला सीन था ना जिसमें वो जेल से निकलता है, अरे संजय सो सिमिलर, जस्ट लुक एट हिम, जस्ट लुक एट हिम. फाइनली जेल से संजय निकल के आया था, उसका जो ब्लू शर्ट के साथ एक लुक था दाढ़ी के साथ, वो जिस दिन मैच हुआ अब मुझे लगा कि यार ये मिल गया है तो इसके 5-6 अलग अलग किस्म के लुक सारा मिल जाएगा, और उस दिन कॉन्फिडेंस मिला कि पिक्चर बना लो, अब फिल्म बन जाएगी. इट्स अमेजिंग हिज बॉडी लैंग्वेज, इट्स एब्सोल्युटली लाइक संजय. फॉर मी दिस फिल्म विदाउट रणबीर कपूर वुड नॉट हैव बीन. आई थिंक इट वाज द थर्ड और फोर्थ डे ऑफ शूट, हु वॉक्स इन इज मिस्टर संजय दत्त. आई एम लुकिंग एट मायसेल्फ प्लेइंग दैट गाय हु आई लव, हु इज वाचिंग मी प्ले हिम. सो इट्स वन ऑफ माय टॉप की मोमेंट्स इन माय लाइफ. फील हो रहा होगा ना, मैं इसे प्ले कर रहा हूँ सामने जो बंदा खड़ा है. वाओ, आई रियली लाइक, मर्ज किया दोनों के साथ. बहुत जल्दी खेल चल रहा हूँ, जाने से पहले आप लोगों के लिए दो लाइन तो मुझे कह मेरी आत्मा का रिलीज होने वाला और मेरी मूज रिलीज मेरी मूज की रिलीज होने वाली है. सिंपली यार अमेजिंग. मतलब मैं और क्या बात करूँ रणबीर कपूर के बारे में, संजय दत्त के बारे में, इस मूवी के बारे में, इस सारी मेहनत के बारे में, और ये जो एक जबरदस्त मूवी बनाई है, मूवी ऑफ द ईयर कहूँगा मैं इसको. आई मीन अब तक की बेस्ट मूवी है इस साल की है, और मतलब मैं इतनी ज्यादा वीडियोस बना चुका हूँ इसके ऊपर कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे खुद ऐसा लग रहा है कि मैं कितनी बातें रिपीट कर रहा हूँ अपनी. और मैं अगर दोबारा वही सारी बातें बोलूँगा जो मैं इतनी कम से कम पिछली 5 वीडियोस में जो कहता हुआ आया हूँ, तो उसका कुछ फायदा नहीं होगा. बट वी ऑल कैन एग्री दैट पूरी टीम ने, नॉट ओनली रणबीर कपूर, पूरी टीम ने बहुत ज़बरदस्त इसमें काम किया है. एंड मुझे ये चीज़ पता नहीं थी, बट आई एम रियली इम्प्रेस्ड कि उन लोगों ने ये डिसाइड किया था कि अगर लुक मैच नहीं होगा तो हम ये मूवी नहीं बनाएंगे, विच इज़ अ रियली ग्रेट थिंग. यू नो कि आप ऐसे नहीं करोगे आप कि लुक मैच नहीं हो रहा, चलो अब इतना कुछ किया है, स्क्रिप्ट बनाई है, सब किया है, तो चलो बनाते हैं मूवी. उन्होंने डिसाइड कर लिया लुक मैच नहीं हुआ, लोगों को पसंद नहीं आएगा, पीपल विल क्रिटिसाइज इट एंड ऑब्वियसली इट्स नॉट गोना वर्क, तो हम मूवी नहीं बनाएंगे. ये बहुत एक बहुत बड़ा डिसीजन है जो आप माइंड में लेके चल रहे हो. आई मीन इतना पैसा लगा होता है, इतनी मेहनत करी होती है सब लोगों ने, एंड वो यू नो बट यू नो फॉर्चुनेटली वो हुआ. एंड इतने सारे लुक्स होने के बाद, एंड ट्रस्ट मी, जो स्टार्टिंग के लुक्स थे जो रिजेक्ट हुए, ही रणबीर कपूर वॉज लुकिंग हॉरिबल. लाइक संजय दत्त तो दूर की बात है, ही वॉज मतलब ऐसा लग रहा था जैसे यू नो कि कोई यू नो शरीर जल गया है उसका, यू नो चेहरा मेल्ट होने वाला है, जैसे ऐसा लग रहा है देखने में. इज लुकिंग सो क्रीपी. बट फाइनली ड्यू टू यू नो अमेजिंग मेकअप आर्टिस्ट एंड कॉस्ट्यूम डिजाइनर्स एंड हेयर एंड एवरीथिंग, ही इज लुकिंग माइंड ब्लोइंग एंड ही सिंपली नेल्ड इट. जो बाकी यू नो अपीयरेंस अपनी जगह है, बट रणबीर कपूर की जो स्किल्स हैं जिसमें उसने बॉडी लैंग्वेज पकड़ी है एंड सब किया है, संजय दत्त का वॉकिंग स्टाइल एंड वॉइस ऑल्सो, सिंपली अमेजिंग. आई मीन मैंने पहले भी वीडियोज में बोला है कि इसमें यू नो रणबीर कपूर संजय दत्त जैसा नहीं बन रहा है, इसमें वो एक्चुअली में संजय दत्त की स्किन में घुस गया. ही इज एक्चुअली बिकम संजय दत्त, ही इज नॉट एक्टिंग ऑफ संजय दत्त, ही इज नॉट मिमिकिंग संजय दत्त, ही इज संजय दत्त इन दिस मूवी, विच इज द बिगेस्ट कॉम्प्लीमेंट एनीबडी कैन गिव टू हिम. सो कुडोस टू द होल यू नो संजू टीम, एंड दैट्स ऑल आई हैव टू से.
आप मुझे बताइए व्हाट यू थिंक अबाउट दिस पर्टिकुलर वीडियो एंड आपको संजू कैसी लगी, प्लीज मुझे कमेंट्स में बताइए. मुझे बहुत पसंद आई थी एंड उस पर अगर आप लोगों ने मेरा रिव्यू नहीं देखा तो प्लीज रिव्यू देखिए, दो पार्ट्स में. आई एम एक्सट्रीमली वेरी सॉरी वो काफी लंबा बना, बट आई ट्राइड माई बेस्ट. सो डू वॉच द रिव्यू एंड प्लीज गिव मी योर रिव्यू ऑल्सो कि आपको यू नो ये मूवी कैसी लगी. एंड अगर आप लोगों को अपना एक छोटा सा यू नो रिएक्शन रिव्यू कुछ देना है तो प्लीज़ गाइस फॉलो मी ऑन स्टारडस्ट ऐप. स्टारडस्ट ऐप में आप अपना एक वीडियो बनाइए एंड मुझे बताइए, मुझे टैग करिए वीडियो में एंड मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको संजू मूवी कैसी लगी. यू नो इट विल बी फन. सो दैट्स इट गाइस. अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए इस वीडियो को, कमेंट करिए इस वीडियो पे, सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को अगर आप ऐसे वीडियोज़ और देखना चाहते हैं तो. And if you want, you can follow me on my, you know, Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Stardust, and all the other social medias. Links are available in the description box. Mein. And that's it, guys. Jaldi milunga ek naye video ke saath. Tab tak ke liye, bye bye. Take care.